हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीरज। आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे सबवे सर्फर जो गेम है उसको मोड एपी के बनाया गया है। अनलिमिटेड कीज है, उसमें कॉइन्स भी है। तो चलिए वीडियो को प्ले करके आपको दिखा देते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो से थोड़ी सी भी नॉलेज मिले तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले अपना वो खोल लेते हैं सबवे सर्फर गेम और आपको प्ले करके दिखा देते हैं। देखिए गेम स्टार्ट हो रहा है और इसका डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, चलिए खेल के दिखा देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे इसमें अनलॉक कर दिए हैं, जो भी इसका मैग्नेट होता है और मतलब सारे कुछ अनलॉक हो गया। तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। मैंने डाउनलोड लिंक दे दिया है, आप इसे बहुत जितना चाहे उतना रन कर सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं कि मेरे इधर 50 मिलियन 5 मिलियन स्कोर है, आप भी बना सकते हैं। और मैंने स्केटिंग भी इसमें अच्छी दी है। ये देखिए फ्रेंड्स, 11 पॉइंट इतना मिल गया मेरे पास चीज़ होगी। तो जितना चाहे उतना मेरे तो मिलता। आप जितना चाहे उतना खेल सकते हैं, जितना चाहे उतना स्कोर बना सकते हैं। देखिए मैंने रॉकेट वाला भी सारा खोल दिया कि इसमें मतलब थोड़ी देर बहुत देर तक रुके। तो आप को इस गेम को रुका के फिर आपको बताते कैसे क्या करेंगे इसमें। तो आपको ये सब टाइमिंग बढ़ जाएगा। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक तब पता चलेगा। देखिए मेरा मैग्नेट खत्म हो गया, तब मेरे को ऐसे ही खिलाना पड़ेगा। फ्रेंड्स, सब देखिए इसको बंद कर देते हैं। देखिए दिखाते हैं। फ्रेंड्स देखिए होम पे आएंगे और देखिए नी में जाएंगे तो यहाँ पे सारे प्लेयर्स अनलॉक हैं।
यहाँ पे बोर्ड मैंने स्किप में मेरे सारे अनलॉक के आवाज़। और उसके बाद शॉप में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा सारा पीरियड है जिसका डायरेक्शन मतलब पूरा टाइम बढ़ जाता है और यहाँ से जो आप वो खरीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स यही था इस वीडियो में छोटा सा वीडियो है। अगर इस वीडियो से थोड़ी सी नॉलेज मिलेगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे मुझे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं, जय हिंद।